جمعے سر میں آ جائیں تو یہ عذاب آنے والی بات ہے. اتنی کوئی سر پہ خارش ہوتی ہے, الجھن ہوتی ہے اور گھن آتی ہے ان جوؤں سے. بچے اسکولوں سے لے آتے ہیں تحفہ, پھر سب گھر والوں کو یہ مل جاتا ہے اور انہیں نکالنا ایک ایک بال سے بہت مشکل ہو جاتا ہے. بہت زبردست ٹپ دوں گی جس سے آپ جوؤں سے چھٹکارا پا لیں گے. اس کے علاوہ جب ہماری چھریاں آج کل کے موسم میں تھوڑی سی نمی رہ جائے تو ان پہ زنگ لگ جاتا ہے, اور جب گھر میں استعمال کی زیادہ ہوں تو کچھ پڑی رہیں تو بہت برا سا زنگ لگ جاتا ہے. انہیں چمکانے کا, نیا کرنے کا ایک ایسا طریقہ بتاؤں گی بہت آسان. آپ کی پرانی چھریاں بالکل نئے جیسی ہو جائیں گی اور سارا زنگ ان کا اتر جائے گا. اس کے علاوہ جب ہم سبزی بنانے لگتے ہیں تو بہت مشکل ہوتی ہے جب ہم انہیں چھری کے ساتھ کاٹ کے یا پھر گریٹر کے ساتھ کرتے ہیں, لیکن آج میں آپ کو ایک نیا طریقہ بتاؤں گی چھری لگائے بغیر آپ نے کس طرح سبزیوں کو بہت باریک کاٹ لیں گے. اور شیمپو کی جو خالی بوتلیں ہوتی ہیں ان سے زبردست قسم کے ڈی آئی وائی بنانے کے آپ کو بہت سارے آئیڈیاز دوں گی. ویڈیو اسکپ کیے بنا مکمل دیکھیے گا, بہت ہی معلوماتی ویڈیو ہے اور بہت زبردست ہے, آپ کو بہت فائدہ دے گی. ویڈیو اسٹارٹ کرتے ہیں. السلام علیکم یوٹیوب فیملی, کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں سب اپنے گھروں میں خوش باش ہوں گے. سب سے پہلے میں آپ کو اپنی یہ چھریاں دکھا رہی ہوں, یہ کچھ دن پڑی رہی ہیں, انہیں استعمال نہیں کیا. ایک تو ہمارا پانی نمکین ہے, ایک قطرہ بھی رہ جائے کسی چیز پہ تو وہ زنگ کی صورت میں نکلتا ہے, اور یہ جو چھریاں زنگ لگ جائے پھر یہ ان کی کارکردگی بھی ویسی نہیں رہتی ہے. تو بہت آسان ترکیب میں آپ کو بتانے لگی ہوں جس سے آپ کی چھریاں بالکل نئے جیسی ہو جائیں گی. برتن دھونے والی کوچی لے کے نا تو اس کے اندر آپ نے اس طریقے سے اسے پھیلا لینا اور ایک جو چمچ نمک کا اس میں ڈال لینا ہے, اور ایک چھوٹا چمچ جو ہے نا وہ آپ نے میٹھا سوڈا اس میں ڈالنا ہے. اور اس کے بعد تھوڑا سا اگر آپ کے پاس لیکوڈ ڈٹرجنٹ ہے تو ایک ڈراپ وہ ڈال لیں, اگر نہیں ہے تو تھوڑا سا اس طریقے سے لیمن میکس کا ٹکڑا آپ اس کے درمیان میں رکھ لیں اور تھوڑا سا اسے گیلا کریں تاکہ یہ ساری تینوں چیزیں جو ہے نا وہ حل ہو جائیں آپس میں. اور اس کے بعد ان کے درمیان میں چھری کو رکھ کے تو تھوڑی دیر بس آپ نے چند سیکنڈ کے لیے نا انہیں رگڑنا ہے آپس میں. تو یہ ایک تو آپ اس کی دیکھیں گے دھار بھی تیز ہو گئی ہے, دوسرا اس کا زنگ جو ہے وہ اتنی تیزی کے ساتھ اتر جائے گا. یہ اس چھری پہ سب سے زیادہ زنگ تھا تو یہ میں نے پہلے لی ہے, میں نے کہا پہلے اسے کلین کرتی ہوں. اور یہ بہت زبردست طریقہ ہے, نمک جو ہے اور میٹھا سوڈا یہ دونوں مل کے اتنے کو پاورفل انگریڈینٹس ان کے ہو جاتے ہیں کہ یہ سارا زنگ اتار گئے ہیں. اور دیکھیں بالکل چھری جو ہے وہ نئے جیسی ہو جائے گی اور یہ بالکل تیز بھی ہو جائے گی. اس کے بعد دوسری چھریاں بھی میں اسی طریقے سے آپ کو زنگ اتارنے کا طریقہ بتا رہی ہوں, اس سے زیادہ آپ کو ایزی میتھڈ کہیں سے نہیں ملے گا. اور اس طریقے سے آپ اپنی چھریوں سے, اس کے علاوہ جو سٹیل کے برتنوں پہ زنگ لگ جاتا ہے نا, تھوڑی سی نمی رہ جائے یا پھر سٹیل کے برتنوں پہ تھوڑی سی گرد بھی رہ جائے نا, وہ بھی زنگ لگنے کا باعث بن جاتی ہے. تو اب یہ ہے کہ جو برتن ہم ڈیلی یوز پہ استعمال نہیں کرتے ہیں انہیں اگر اس طرح ان کی جو ہے نا تھوڑی کم کیئر کی جائے تو ان پہ زنگ لگ جاتا ہے. تو وہ جتنا بھی سٹیل کے برتنوں پہ زنگ لگا ہو یا بہت ہی آسانی کے ساتھ آپ نا اس کا زنگ اتار سکتے ہیں. امید کرتی ہوں میری یہ والی ٹپ آپ کو پسند آئی ہوگی اور بہت یوزفل رہے گی. آپ اسے اگر اپنی چھڑیوں کو تیز کرنے میں یا ان کا زنگ اتارنے میں, انہیں بالکل نیا جیسا کرنے میں, آپ اسے ضرور اس ترکیب کو جو ہے نا آپ اپلائی کیجیے گا. اب میں انہیں دھونے لگی ہوں, دھونے کے بعد آپ دیکھیے گا یہ بالکل ایسے ہی ہوگا جیسے ابھی ہم شاپ سے لے کے آئے ہیں, بالکل نیو ہو گئی ہیں. اور چیزیں صفائی میں وہی استعمال کی ہیں جو گھر میں موجود ہوتی ہیں. یہ دیکھ لیں بالکل نئے جیسی چھریاں ہو گئی ہیں اور ماشاءاللہ چمچما رہی ہیں, بالکل نئی ہو گئی ہیں. میں کچن صاف کرنے لگی تھی تو سوچا پہلے میں چھریوں کا کچھ کرتی ہوں. کچن کلیننگ میں بھی یہی چیزیں استعمال ہوتی ہیں, بس اس میں سرکہ شامل کر لیں یا کبھی زیادہ داغ دبے ہوں تو پھر میں انہوں بھی ڈال لیتی ہوں. اب یہ سبزیاں اور انہیں جو ہے نا زیادہ تر بہت باریک کرنا ہو تو پھر ہم انہیں گرائنڈ کرتے ہیں, ان کا مسالہ بناتے ہیں, تو وہ بہت زیادہ ٹائم ہو جاتا ہے, تھوڑی دیر لگ جاتی ہے. تو بہت جو جلدی جلدی سے کام کرنا ہے نا وہ میں آج آپ کو بتاتی ہوں. چھری سے کٹنگ کریں گے تو اتنے زیادہ آنسو بھی آپ کے نکلتے ہیں, اس کے علاوہ بہت دیر لگ جاتی ہے. تو فٹافٹ سے جو منٹوں کا کام ہے نا وہ سیکنڈز میں ہو جائے گا. تو اس کے جو ایک پرت آپ نے نا پیاز کی اتار لینی ہے, اس کے بعد سبھی گھروں میں تقریباً ہوتا ہے نا یہ چپس بنانے والا جو کٹر ہوتا ہے, یہ بہت زیادہ یوزفل ہوتا ہے, سبزی بنانے میں بہت کام آتا ہے. بھنڈی کریلوں میں پیاز جو ہے نا ہم زیادہ مقدار میں ڈالتے ہیں, وہ اس پہ کٹنگ جو ہے وہ بہت آسانی کے ساتھ ہو جاتی ہے اور اتنی باریک ہوتی ہے نا. آملیٹ بنانا ہے فٹافٹ سے بنا لیں آپ اس پہ. اس کے علاوہ میں نے پچھلی ویڈیو میں آلو کی کٹنگ بھی آپ کو بتائی تھی, سالن بنانا ہو تو انسٹنٹ بہت جلدی سے بن جاتا ہے. اور یہ دیکھیں پیاز جو ہے نا وہ بس دیکھتے ہی دیکھتے جو ہے نا ہمارا کٹ ہو جاتا ہے. اور جو ٹماٹر ہے نا وہ جب ہم دوری میں کوٹ کے ڈالتے ہیں تو وہ یہی کام ہو جاتا ہے کہ اس پہ آپ کریں گے تو ایسے ہی لگے گا جیسے آپ نے اس کا بالکل پیسٹ بنایا ہوا ہے. تو
पेस्ट बनाने के लिए आप इस पे जो है ना टमाटर को भी कर सकते हैं। इसके अलावा सब्ज़ मिर्चें जो है ना वो भी मैं इसी पे करती हूँ, या फिर कभी सब्ज़ मिर्च जो है ना वो ग्रेटर पे भी कर लेती हूँ, लेकिन ये आसान है कि इस पे अभी सारी सब्ज़ी की है तो ये भी जो है ना तीन तीन चार चार मिर्चें आप पकड़ लें और ऐसे ही होगा जैसे दोरी डंडे में हम बहुत कूट के इसका पेस्ट सब बना लेते हैं ना, इस तरीके से हमारी जो सब्ज़ी है वो एक मिनट में हमारी रेडी हो गई है। खाली शैम्पू की बोतलें, लोशन की बोतलें जो होती हैं घर में, तो मैं इन्हें बिल्कुल भी नहीं फेंकती हूँ। मैं इनसे मुख्तलिफ किस्म के जो है ना मोबाइल के कवर बनाए हुए हैं। अगर आप मेरी रेगुलर वीडियो देखते हैं ना तो बहुत सारे मैंने ना मोबाइल के कवर बनाए हैं, क्योंकि घर में ऑलरेडी 5-6 मोबाइल तो हैं ही ना, तो बाज़ार से ख़रीदने की बजाय इतने खूबसूरत मैं इसके कवर बनाती हूँ ना, मुख्तलिफ किस्म के हर साकट के साथ जो है ना वो मैंने एक कवर बना के तो लगाया हुआ है। अब इस शैम्पू की बोतल से मैं क्या बनाने लगी हूँ ये भी आपने देखते रहना है। पहले ना थोड़ा सा मार्कर के साथ या पॉइंटर के साथ जो है ना मैं इसे लाइन ड्रा कर लेती हूँ ताकि मुझे आइडिया हो जाए कि मैंने कितना काटना है। अगर आप अंदाजे से काटेंगे तो वो थोड़ा बहुत जो है ना आगे पीछे हो जाता है। थोड़ी सी भी अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है, मेरी कोई बात अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक कीजिए, प्यारा सा कमेंट दें कि आप कहाँ से मेरी वीडियो को वॉच कर रहे हैं। इसके अलावा चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, मैं बहुत ज़बरदस्त किस्म की आपके लिए मालूमाती जो है ना वो वीडियोज़ बनाती हूँ, आपको पसंद आएंगी। इसके अलावा रेमेडीज़ की वीडियोज़ में मैं बनाती हूँ और ब्यूटी के मुतल्लिक जो है ना होम रेमेडीज़ जो स्किन केयर से रिलेटेड है वो भी मैं बनाती हूँ और आपको बहुत पसंद आएंगी। इस तरह की जो शीट्स होती हैं ना ये बहुत खूबसूरत होती हैं और बहुत आसानी के साथ जो है ना वो अटैच हो जाती हैं अब जिस चीज़ पे भी लगाना हो। तो ये मैं इसकी पहले पेमाइश ले रही हूँ ताकि मेरी शीट जो है वो ज़ाया ना हो। तो कोई भी चीज़ जो है वो ज़ाया नहीं करनी चाहिए, मैं तो बिल्कुल भी नहीं करती हूँ, हर चीज़ का जो है ना वो रीयूज़ कर लेती हूँ और घर में वो काम आ जाती है। ये शीट लगाने का मकसद ही है कि जो हम DIY बना रहे हैं वो हमारा बहुत खूबसूरत बने और बहुत अच्छा लगे और देखने में भी जो है ना उसका इस्तेमाल भी अच्छा हो और दीवार पे लगा हुआ जो है वो भी दिल को अच्छा लगे, नज़र को अच्छा लगे। ये जिस तरह मैंने बोतल की कटिंग की है ना उसी तरह जो है ना वो शीट की कटिंग कर लेंगे। उसके बाद अंदर भी मैं इसके शीट लगाऊँगी ताकि वो वाइट वाला पार्ट जो है ना वो नज़र ना आए और बुरा ना लगे। कई बार घर में मेडिसिन होती है ना जो डेली यूज़ होती हैं तो वो इधर उधर उलती रहती हैं, पड़ी रहती हैं, फिर कई बार मिलती भी नहीं है कि कहाँ चली गई हैं, बच्चे ने कहाँ कर दी हैं। तो फिर उससे बचने के लिए जो है ना ये छोटा सा मैं एक बॉक्स बना के ना तो दीवार के साथ अटैच कर रही हूँ, इस पर मैं मेडिसिन रखा करूँगी अपनी जो डेली मैं खाती हूँ ना। तो इसके अलावा मैं आपको दिखाती हूँ इसी जहाँ पर मैंने ये बनाना है वहाँ पर मैंने ना एक मेरे पास था बॉक्स तो मैंने उससे ना मोबाइल कवर बनाया था, तो ये उस मोबाइल कवर के साथ ही मैं ये लगा रही हूँ अपनी मेडिसिन के लिए। ये देखिए मैंने इसमें मेडिसिन रख दी, इस पर आप अपनी हैंड फ्री वगैरह भी रख सकते हैं। और मैंने ना ये ब्राउन कलर का ये वाला मैंने मोबाइल कवर भी बना के ऊपर ही लगाया हुआ है साकट के साथ ही, तो इसके साथ ही मैं ये दवाई के लिए भी ना ये बॉक्स बनाया। तो कैसा लगा आपने ज़रूर बताना है। नेक्स्ट आइडिया की तरफ चलते हैं, ये भी शैम्पू की बोतल को लेके आई है। ये मैंने ना काफ़ी दिन पहले एक चम्मच स्टैंड बनाया था जो कि मुझे अब अच्छा नहीं लगता, मैंने काफ़ी दिन इसे यूज़ किया है एज ए चम्मच स्टैंड, लेकिन अब मैंने सोचा मैं इससे कुछ और बनाती हूँ। तो क्योंकि वो बिल्कुल सादा सा था, उस पर मैंने स्टिकर लगाए थे जो कि मेरे बेटे ने बाद में उतार लिए थे, तो अब मुझे वो सादा सा बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था, तो मैंने कहा इससे थोड़ी सी इसमें तब्दीली करती हूँ और इसे जो है ना थोड़ा बेहतर पहले से बनाती हूँ। ये ऐसे कटवर्क की शेप में मैंने ना इसकी कटिंग कर ली है और इसके ऊपर लगा के, तो कटिंग की मदद से ना जो कटर है उसकी मदद से इसके जो ये गटाम बने हुए हैं ना इसके ऊपर मैं इस तरीके से इन्हें जो है ना उसी शेप में मैं कट कर लूँगी। ये जो मैं बनाती हूँ ना ऑर्गेनाइज़र, इनमें आप कोई भी चीज़ रख सकते हैं। अगर आप इसमें कोई ब्रशेज़ वगैरह रखना चाहें, मेकअप के ब्रशेज़, या फिर बहुत सारे ये अगर जगह छोटी हो ना घर में थोड़ी हो, तो फिर ये जो दीवार पे होते हैं ना हैंगिंग ऑर्गेनाइज़र, ये बहुत ज़बरदस्त होते हैं, इनमें बहुत सारी चीज़ें जो है ना वो आ जाती हैं और बहुत हमारी जो स्पेस हो जाती है कि चीज़ें गुम नहीं होती हैं, नज़रों के सामने बिल्कुल रहती हैं। जो भी चीज़ आप इसमें रखेंगे वो आपको पता होगा कि मैंने इधर रखी है। छोटी छोटी चीज़ें अक्सर गुम हो जाती हैं घर में ही और फिर हमें मिलती भी नहीं है। तो ये एक हार्ट शेप मैं बना रही हूँ वो इसके सेंटर में लगाऊँगी ताकि थोड़ी इसकी लुक जो है वो ज़रा अच्छी हो जाए।
पहले मैंने इस पे स्टिकर लगाए थे, बहुत खूबसूरत लगे थे। ये ग्रीन कलर का शैम्पू की बोतल थी, तो रेड कलर के ना मैंने इस पे लगाए थे, तो बहुत खूबसूरत लगे थे, जो मेरे बेटे ने फिर उतार लिए थे इस पे से। डबल टेप जो होती है ना, इसकी ग्रिफ्ट बहुत ज़बरदस्त होती है, तो ये चीज़ों को मजबूती के साथ एक जगह पे लगा देती है। अगर आप चीनी की टाइल्स पे लगाएं फिर तो ये कहीं जाती ही नहीं है, ये बहुत ज़बरदस्त इसकी ग्रिफ्ट है, और दूसरी दीवार पे भी ये टिकी रहती है। अब आते हैं फाइनल अपने आइडिया की तरफ, जो कि बहुत ख़ास है। जुए बच्चे स्कूल से ले आते हैं और फिर वो घर में सबको वो तोहफा मिल जाता है, और अगर बच्चों के सर में हो या बड़ों के सर में हो, एक एक बाल से निकालनी पड़ती है और गिन अलहदा आती है, उन्हें देख के उलझन होती है और सर पे ऐसे जलन होती है, अस्तगफार जैसे बहुत कोई बहुत डर लगता है मुझे तो, इन जुओं से खौफ आता है। अल्लाह ना करे ये घर में आ जाएं, फिर निकलने का नाम ही नहीं लेती हैं। थोड़ा सा मैंने ना लिया है सरसों का तेल, उसमें बिल्कुल जो है ना 2 पिंच के करीब मैंने फिटकड़ी का पाउडर डाला है। फिटकड़ी का पाउडर इसमें अच्छी तरह हल करके तो सर पे लगाना है, तो 10-15 मिनट बाद जो है ना आपने सर को धो लेना है, बहुत अच्छे से वॉश कर लेना है, सारी जुएँ लीखें छोटी बड़ी सब मर जाएंगी। फिटकड़ी से इतनी जल्दी ये आपकी जुएँ जो है ना इनसे जान छूटेगी, और कभी आप ये आजमा के देखें तो आप मुझे दुआएं देंगे कि इतनी ज़बरदस्त आइडिया हमें पहले क्यों नहीं मिला। ये मैंने खुद का आजमाया हुआ है, जब बच्चियाँ स्कूल कॉलेज से ये जुएँ डलवाती हैं ना, वहाँ से ये ले आती हैं, तो फिर घर में सबको मिलती हैं, और फिर ये इतनी आसानी से ये जान नहीं छोड़ती हैं, इतनी जल्दी इनकी अफजाइश होती है, इनके अंडे सर में बढ़ जाते हैं, जो कि अब मारने पड़ते हैं, निकालने पड़ते हैं, वो एक अलहदा टेंशन है। घर में कोई और काम होता ही नहीं है जी, बच्चे की पहले जुएँ साफ़ करें। तो ये आपने बिल्कुल घबराना नहीं है कि ये बालों के लिए नुकसानदेह नहीं है, क्योंकि ये बाल मजबूत होते हैं, छोटी मोटी चीज़ें इन पर असर नहीं करती है। ये फेशियल हेयर जो चेहरे पे छोटा रुआ होता है ना, ये सिर्फ उसे फिटकड़ी जो है ना वो स्लो डाउन करती है, ख़त्म करती है। सर के बालों को ये कुछ नहीं कहती, क्योंकि वो मजबूत होते हैं, और कुदरत की तरफ से जो है ना हमारे सर पर ये मजबूत बाल हैं, तो ये फिटकड़ी से ये जाने वाले नहीं है इंशाल्लाह। तो बस 10 मिनट आपने रखना है, उसके बाद शैम्पू कर लेना है, एंटी लाइस शैम्पू आपने लगाना है, और आपके बच्चे की सारी जुएँ लीखें मुकम्मल और उनके अंडे तक जो है ना वो ख़त्म हो जाएंगे, और आपकी जान छूट जाएगी, और आप मुझे बहुत बहुत दुआएं देंगे इंशाल्लाह। तो अच्छी तरह जो है ना वो तेल सर में लगाना है, मसाज करना है, उसके बाद 10 मिनट बाद जो है ना वो मैंने बच्चे का जो सर है ना वो धो लिया था, और इसके बाद करना ये है कि तेल अच्छी तरह लगा के ना 10 मिनट इसे रहने देना है, और नहाने से पहले आपने बारीक कंघी जो है ना वो सर में मारनी है। उससे ये होगा कि सारी जुएं जो है ना वो अदमुई हुई होंगी, जो कि निकल आएंगी आपके सर में से, बिल्कुल भी सर में नहीं टिकेंगी, जुएं लीखें सब निकल आएंगी, और नहाने के बाद जो है ना आपके बच्चे का सर बिल्कुल साफ़ हो जाएगा। एक बार आपने ये रेमेडी यूज़ करनी है, फिर आप इसे अपने फ्रेंड्स को भी बताना पड़ेगा आपको, क्योंकि इसने इतना ज़्यादा असर करना है कि आपकी जुओं से हमेशा के लिए जान छूट जाएगी। तो अब मैं 10 मिनट बाद इसे नहलाने लगी थी, तो मैंने इसके सर में जो है ना वो बारीक कंघी भी लगा रही हूँ, इसके अलावा जो दूसरी होती है ना बारीक बहुत बारीक वाली कंघी, एक तो स्टील की होती है वो भी सही होती है, अगर उसके ऊपर आप थोड़ी सी वैसलीन लगा के सर में लगाएंगे ना ये बारीक कंघी पे, तो भी बड़ी जल्दी जो है ना मोटे मोटे पिद्दे जो होते हैं ना वो निकल आएंगे बहुत आसानी के साथ। इस कंघी से भी जुएँ निकल आती हैं, अगर आप इस पे वैसलीन या ऑयल लगा लें और उसके बाद आप इसे कंघी करें तो सारी मोटी मोटी जुएँ निकल आएंगी, और जो बारीक लीखियाँ होती हैं ना वो दूसरी वाइट वाली जो कंघी मेरे पास है उससे निकलेंगी। तो उम्मीद करती हूँ मेरी आज की टिप आपको पसंद आई होगी, थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, इसे ज़रूर आजमाइएगा, आपको बहुत फ़ायदा होगा। फिर मिलेंगे, अल्लाह हाफिज़।